घने जंगल में बाघ और बिल्ली अच्छे दोस्त थे। दोनों साथ रहते और शिकार करते थे। एक दिन बिल्ली ने बाघ से कहा, शिकार में मेरा भी हिस्सा दो। बाघ ने गुस्से में मना कर दिया। बिल्ली ने बदला लेने के लिए बाघ के शिकार की बात जंगल के सब जानवरों को बता दी। बाघ बहुत नाराज हुआ और बिल्ली के पीछे दौड़ा। तब से दोनों के बीच कड़वी दुश्मनी शुरू हो गई। आज भी जब बाघ दहाड़ता है, बिल्ली डर कर पेड़ पर चढ़ जाती है।